ओ वाह गाइस, कितने सारे खिलौने। और ये क्या, ये तो ट्रेन है। ये ट्रेन कैसे चल रही है? वाह, कितनी फास्ट ट्रेन चल रही है। ओ, और ये क्या तोता है? ये तोता देखो कैसे बैठा हुआ है। वाह, ये तो आवाज करता है। देखो कितना प्यारा प्यारा से। और देखो छोटा सा बेबी है हमारे पास में। और देखो हवाई जहाज है। और ये क्या, ये तो डायनासोर है। ये तो बतख के बच्चे हैं। ये क्या हुआ? इसको क्या हुआ? ये तो खा रहा था। चलो डायनासोर को भगाते हैं। चलो चलो चलो, इसको गन से मारते हैं। चलो गन कहाँ है? जैसे गन लेके आओ। चलो मारते हैं। चलो चलो, 1 2 3 स्टार्ट। मारो जल्दी मारो। ओ, मिस फायर हो गया। जल्दी से दूसरा मारो, जल्दी से दूसरे मारो। ओ, ये गिर गया। अब इसको, बच्चे को हम एम्बुलेंस में रखते हैं। और इसके बाद में इसकी माँ के पास में हम जल्दी से छोड़ के आते हैं। चलो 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 चलो। वाह, कितना सुंदर है। ओ, ये क्या है? ये देखो, इसकी माँ ये बैठी है, इसके दो भाई भी वहाँ पास में बैठे हुए हैं। चलो यहाँ पे रख देते हैं इसको। ओ, ये देखो अपने भाइयों के साथ आ गया। देखो बतख जाने लगी। बाय बाय।